अगर गैस पर चढ़ा दीजिएगा सॉस पैन को, इसमें डाल दीजिएगा 2.5 कप पानी। खल में आधा इंच अदरक, 4 लौंग को कूट लीजिएगा। गर्म पानी में 1 छोटी चम्मच अजवाइन डाल दीजिएगा। कूटी हुई लौंग और अदरक को डाल दीजिएगा। थोड़ा सा तुलसी पत्ता डाल दीजिएगा। 3 चम्मच गुड़ डालकर इसे अच्छे से पका लीजिएगा। तो बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा बनकर तैयार हो जाएगा, जिसे आप पुरानी से पुरानी खांसी सर्दी के लिए दवा के रूप में पी सकते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।